Hey guys, welcome back to my YouTube channel. So my name is Halima Majid and आज की वीडियो में हम मरी जाने लगे हैं तो ये मरी का व्लॉग होगा. So without further ado, See that body, let me see you just do it to the fullest extent. Move that body. so guys, we left for another area at Behra and now we're just waiting at there. So guys, you can't really see it, but it's snow falling right now. So guys, बहुत ज़्यादा स्नोफॉल होने की वजह से लैंडस्लाइडिंग हो रही थी, जिसकी वजह से हमें वापस आना पड़ा. तो अभी हम थोड़ी देर के लिए अपने मामू के घर में रहे थे. Seeing eyes of mine, what do you feel beside? now अब हम मरी पहुँचे हैं. अब हम अपने मेस में जा रहे हैं पार्किंग करके. It's really cold. Like it's literally really cold. It's really cold. So guys, इतनी देर बाद हम लोग पहुँच चुके हैं एंड स्नोफॉल हो रही है और मैं अपनी फैमिली में सबसे पीछे हूँ और हम लोग अभी अपने मेस पे जा रहे हैं. But it's really cold and I think I have to catch up with them, so bye. मेरी कोट की वो बोतल है तेरे दिल को दिल लगी न लगे, दिल लगी तेरे दिल को दिल लगी न लगे. वफाओं की हमसे सबक हो गई है. लाइट गई हुई है और हम लोग अपने मेस में हैं. अभी बिल्कुल लाइट गई है, लाइट नहीं आ रही, सो कुछ दिख नहीं रहा होगा. और साथ में हम लाइट पास कर रही है लेकिन कुछ नज़र नहीं आ रहा. तुम्हारे काले चेहरे नज़र आ रहे हैं. नाइट्रोजन बिस्किट. और हम लोग टिकटॉक सेव कर रहे हैं और मेरा फ़ोन चार्ज हो गया लेकिन इस सेलिना का नहीं हुआ. हम जो स्प्रे कर रहे हैं कि लाइट आ जाए और इसका फ़ोन चार्ज हो जाए, क्योंकि 13 प्रो मैक्स में ज़्यादा अच्छा बनेगा. 12 प्रो मैक्स ये तो हम लोग इसका वेट कर रहे हैं और ये लोग खाई जा रहे हैं. एक बात है हमारी खाने से रिलेटेड जो कि हम करेंगे नहीं ऑन कैमरा. सो यार लेकिन बहुत ठंडा है. अभी -1 हो गया और अभी और हो जाना. हम लोग जब बाहर थे तब था -3 और स्नोफॉल इतनी ज़्यादा हो रही थी ना. और जब हम वापस आ रहे थे तो अपने मेस में तो -4 डिग्री हो गया था, फिर 0 डिग्री हो गया था, अब फिर -1 या -2 डिग्रीज है. और ये बच्ची मायरा भी नज़र नहीं आ रही होगी, ये भी नहीं सोई अभी तक. सो गाइस, अभी हम लोग लेटे हुए हैं और हम अपने कज़न्स को फ़ोन कर रहे हैं कि लाइट आ रही है कि उनके मेस में कि नहीं, हमें बताएं. और उन लोगों ने सब ने अपनी सिम्स ही बंद कर दी हैं और हमें आ रहा है प्यारा भाई. सेलिना यार अल्लाह करके लाइट आ जाए. और मेरी हुसैन बहन के का पास फ़ोन. फोन नहीं है, उसने उठा लिया. हाँ हुसैन ने हमारा फ़ोन कभी करना था. हुसैन भाई देख लो, तुम्हारी तारीफ़ें हो रही हैं. हुसैन भाई बहुत प्यारे हैं. हुसैन भाई बहुत अच्छे अच्छे हैं. हैं. बड़े अच्छे हैं हुसैन भाई. नहीं, मेरा हसन भाई भी बड़ा अच्छा है. हसन हाँ मामू, तभी फ़ोन बंद कर दिया ना उसने. हसन मामू बहुत अच्छे हैं. वो यार उठा मैंने नहीं रहा. कॉल्स आनी थी. ढीठ आदमी कह रहा था मुझे लोकल कॉल करना. ये देखो मेरा फोन तब से है. लोकल कॉल मैं करते कोई हमें बैलेंस करा के देना. और उसने कहा है जैन पे क्या गंदी हरकतें कर रही है मेरी वीडियो. कहाँ था कर रही इसमें क्या कुछ निकल नहीं रहा वैसे. मैं बोलूँगा तुम्हारा कनो जन तुम देख लिया यार हमारे लड़के कितने बुरे हैं. हम लोग उनसे पूछना चाह रहे कहती थे है कि हमारे उनके मैसेज लड़के हमारे नहीं.
पागल मतलब हमारी फैमिली के लड़के। जर्सी में खावा तेरी बुद्धि खाओ खाओ। दिखा दिखा प्यारी बुद्धि सोनी बुद्धि। हुसैन चलो यार तुम उधर फोन करो। शेम ऑन यू लड़को, शेम ऑन यू। यस सबर कर जो हमारे मैस की लाइट यार तो अल्लाह तुम लोग को पूछे। मरी वालों को भी हम जाना बहुत बुरी आ रही है ना कर। अभी हम अपनी फैमिली के लड़कों को फ़ोन कर रहे हैं और सब ने अपने नंबर बंद कर दिए हैं। 7 लड़के हैं। हेलो एक ने उठा लिया। हेलो सो गाइस इट्स द नेक्स्ट डे और हम लोग ये हमारा मैस है और हमने अभी इधर शूट किया है। अगर आपको पिक्चर्स देखने हैं तो आप इंस्टाग्राम पे जाके देखें। मैं अपना हैंडल नीचे मेंशन कर दूँगी। और अभी हम लोग शूट के लिए जा रहे हैं। आज हमने पूरा दिन शूट के लिए करना है। सारे मेरे कज़न्स मुझे बुला रहे हैं। सो या हाँ मेरी भी कहते हैं 1 मिनट। पॉकेट तो अंदर करो जे। मेरे पाँव बिल्कुल बर्फ बन चुके हैं। It's really cold. मेरी पिक्चर ले छट गई मेरी। नहीं नहीं लूंगी। मैं बैठी हुई हूँ सोच कुछ क्या हाल है नीचे का। So guys, अभी हम लोग यहाँ पे हैं और हम लोग अभी सच में तू आगे जाके मेरी बना। मैंने गाना बनाया अभी अपना तूने बनाई हुई है मेरी। मैंने इसे स्लो। So guys, it's not falling right now and I'm literally shaking. I'm just wearing this actually I'm wearing so many clothes underneath, but still I'm very cold. Guys, it's not falling and I'm super freezing. And guess what? I made a very big mistake. I didn't brought the hot sole shoes and I have these shoes. I have only these shoes. I'm going to buy it at night, but right now there is no inside my shoes and now I have nothing to do. And guess what? I also have a frostbite. एक छोटा जादू जा रहा है जिसने मैरून कलर का पहना हुआ और एक बीच में वो बड़ी जादूगर गर्मी लगेगी। जिंदगी सवारी मुझको गले लगा के बैठा दिया फलक पे, मुझे खाक से उठा के तेरे जैसा यार कहाँ ऐसा यार आना, याद करेगी दुनिया तेरा मेरा अफसाना। ज़ैनब मजा आ रही है। हेलो हमें कहते हैं खुद ब्यूटी पार्लर की गाना गाने मामा शूटिंग करनी चाहिए। इनकी बहनें साथ है। मिठू मामू ब्यूटी पार्लर कम ली है इसलिए ये ब्यूटी पार्लर ज्यादा आवाज हाँ ये होता है। वो लड़की के साथ में गद्दी वाले का अपने आप को ब्यूटी कौन सा गाना है तू आके देख। मेरे सपनों में है नाराजी मुझे
नहीं अभी नहीं जाना, अभी थोड़ा रेस्ट करके जाएंगे। फोन चार्ज करके। हाँ गिर गई। मेरा रिकॉर्ड तोड़ दिया मैं अभी तक। ज़ैनब अभी एक बार में नहीं गिरी थी। किससे? क्यों? चलो अभी तो नीचे जाना है। नहीं चल। तुमने इधर चलो। हाँ इधर We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. ये बहुत जोर से गिरी है, इसके लिए 1122 पे कॉल हो रही है। जानू चेहरा तो दिखाओ, क्या हो गया? सो 1122 वालों ने कहा कि आप 2-3 और बंदों को गिराएं फिर हम आएंगे। सो गाइस मरी का स्वीट क्रीम इतना अच्छा है ना, अगर आप लोग जाएँ ना मॉल रोड पे है, आप लोग भी ज़रूर ट्राई करें। और मिस्टर कोर भी बहुत अच्छा है, आप लोग उधर भी जाएं और ट्राई करें, बिल्कुल होम की तरह फील होता है। लाइक उधर का स्टाफ एंड एम्प्लॉयज़ इतने अच्छे हैं ना, सो यू गाइस शुड ट्राई इट। सो गाइस हम लोग मॉल रोड पे आए थे, हम लोगों ने बहुत फन किया एंड नाउ अब हम जा रहे हैं। बहुत देर हो गया, आई डोंट नो व्हाट टाइम इट इज बट सो गाइस ये हम लोग फिर से स्वीट क्रीम पे हैं। स्वीट क्रीम का स्टफ बहुत अच्छा था। और ये मेरा नेक्स्ट डे का लुक है। गाइस सो आज हमारा लास्ट डे है और आज बहुत तेज़ स्नोफॉलिंग हो रही है, मेरा हैंड लिटरली फ्रीज कर रहा है। और अभी हम लोग खाना खाने जा रहे हैं, बहुत फ्रीज हो रहे हैं। देखो कितनी स्नो है। सो गाइस यहाँ पे -8 डिग्रीज हो चुका है और अब हम लोग लाहौर रेस्टोरेंट पे, तो लाहौर रेस्टोरेंट बहुत अच्छा है। सो गाइस हम लोग अपने मेस के मीन इधर वाले एरिया पे पहुँच चुके हैं और अभी चल के जाना है, लेकिन अभी हमारे फैमिली मेम्बर्स नहीं आए, हम उनका इंतज़ार कर रहे हैं। इतनी ठंडा है, -4 डिग्रीज हो चुका है इधर और बहुत ठंडा है। हम लोग अपनी फैमिली का इंतज़ार कर रहे हैं और वो अभी तक नहीं है, बहुत ठंडा है। आज हमारा लास्ट डे और लास्ट डे पे इतनी ठंड है। यार मेस की चाबी भी नहीं है हमारे पास, वरना हम मेस में चले ही जाएं। कोई भी नहीं आ रहा है।
वो आ रहे हैं मेरे ख्याल से चलते हुए, पता नहीं। अभी हम वहाँ से देख रहे हैं। बहुत ठंड है गाइस, बहुत ठंड है। आज हमारा लास्ट डे है और लास्ट डे पे इतनी ठंड, बहुत ठंड है। हम पिक्चर्स में साथ में गाइस, हम पिक्चर्स में इतने मोटे आए हैं ना, हालांकि हम नहीं हैं। 10 शर्ट्स पहनी हैं हमने अंडरनीथ। हाँ लेकिन बहुत ठंडा है, फिर भी बहुत ठंड लग गया। पाँव आपको दिखा, शूज़ बहुत गंदे हैं मेरे, लाइक इनमें पानी चला जाता है, स्नो चली जाती है, लेकिन सीधा कि ये गीले हैं। मे भी इसके अंदर बर्फ़ ही हो। उन्होंने कहा था कि शॉप पर चढ़ा के वाला करो, वो भी बस ठीक है, काम कर ही रहा है। और अभी हम इंतज़ार कर रहे हैं, कहाँ रह गए हैं वो लोग। ये जाती है कहीं और की तरफ सर्क, और ये जाती है मेस की, जहाँ पे सारे आर्मी वाले रहते हैं। वो हम लोगों ने मेस हायर किया था। हेलो मायरा। ये तो पूरी ढकी हुई है। यार आज बहुत ठंड थी ना मायरा। और मेरे हाथ सुनने में और पैर, इसका तो रंग ही उड़ गया। वो देखो लोग गिर रहे हैं, जूम कर रही, देखो उधर लोग गिर रहे हैं। रहीम, अच्छा वो देखिए, वो हमारे फैमिली मेम्बर्स आ रहे हैं, सारे आ रहे हैं। इनकी वीडियो बनाते हैं, देखिए इनको बताएंगे ये लोग गिरे। नहीं यार इतना सही है, 7x तक ही रहता है। आप ये छाता बंद करना। क्या ये अमान बंद कर। हाय यार जो छाता ने बहुत ठंड है। हमारे फ्रॉस्ट बाइट हो चुकी है, हाथ पूरे रेड हो चुके हैं। ये हमारे हाथ रेड है, हमारा कलर ये नहीं है यार। ये जूम करो, कहाँ रह गए हैं वो लोग। ये हैं, वो सारे आ रहे हैं गिरते गिरते। नहीं सो गाइज, आज तक आप लोगों ने हमसे बड़ा पागल नहीं देखा होगा। बारिश बारिश हो रही है और हम लोग वीडियोस बना रहे हैं, और वो भी बिल्कुल सुनसान सड़क पे। And Rida is as always vibing. Exactly why you like me. Inside like the 4th of July. Whenever you're around, I always seem to smile. Selena Zainab, please take a side. फ्लैशलाइट मारती हली मांग पाऊंगा रखी प्लीज। यार कितना अच्छा लग रहा है गाइज। सो हम लोग अभी मॉल पे जा रहे हैं और स्नोफॉल हो रही है, और देखें आई थिंक 2 फुट्स और 3 फुट्स की बर्फ पड़ी हुई है अभी। सुधरा मामी, एक मिनट मैं लेती हूँ सबको। सब्र करो, मुझे ज़रा आगे जाने दो, मैं सबकी वीडियो बनाऊँ। एक मिनट। हेलो, देखिए गाइस कितनी ज़्यादा बर्फ हो रही है, बहुत ज़्यादा बर्फ हो रही है, बहुत ज़्यादा बर्फ हो रही है। मुझे कुछ नज़र नहीं आ रहा। बहुत मज़ा आ रहा है। स्नोफॉल जब हो रही हो तब नहीं इतनी ठंड लगती, लेकिन जब स्नोफॉल ख़त्म हो जाए फिर बहुत ठंड लगती है। देखिए कितनी स्नोफॉल हो रही है, हैवी स्नोफॉल हो रही है, लेकिन इतनी ठंड नहीं लग रही। -6 टेम्परेचर है, लेकिन हमें ठंड नहीं लग रही।
लेकिन अगर स्नोफॉल बंद हो जाए तब ठंड लगेगी हमें। देखिए सारे देखिए हेलो हेलो टीवी में बता हेलो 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 स्नो स्नो सास हेलो रिदा। हाँ जी ओहो क्या लग रही है। मम्मा मेरी जैकेट बंद करना। सो हम लोग अभी चल के जा रहे हैं। उसकी छतरी ना भूली रीम की अपना आप भूल जाई। मम्मा ये क्या है। सो अब अगेन हम स्वीट क्रीम पे हैं। सो गाइस अपेरेंटली हमारा लास्ट डे नेक्स्ट डे हो गया था एंड बहुत ज़्यादा ठंड वगैरह हो चुकी थी और तूफ़ान भी आ चुका था और फिर हमारे फ़ोन्स की बैटरीज़ भी डेड थी। तो हम लोग मॉल रोड पे निकले थे सारी फ़ोन की बैटरीज़ वगैरह करवाने और अचानक से हमें फ़ोन आया कि अब हम जा रहे हैं। हेलो गाइस सो हम लोग अब निकलने वाले हैं। हेलो मायरा। हम लोग अब निकलने वाले हैं बल्कि निकल चुके हैं। हम लोगों ने अपने मैस से अभी चेकआउट किया और हमारी गाड़ी बहुत दूर पार्क थी और अब हम उनके पास जा रहे हैं। बस व्यू बहुत प्यारा है बट ठंड बहुत हो रही है। हम लोग होम सिक हो चुके हैं सारे के सारे सामान पकड़ के हम लोग जा रहे हैं। शुक्र है धूप निकल रही है। हाँ लेकिन धूप की वजह से ज़रा मौसम सेट है वरना -8 डिग्री होना है। अभी माइनस की लाइन में -4 चल रहा है आई गेस। सो तो कल बर्फबारी होने और एक्सीडेंट भी हुए हैं। तो अब हम सारे गाड़ियों की तरफ जा रहे हैं और साथ में हमारे फैमिली मेम्बर्स हमारे लिए बहुत परेशान है क्योंकि मरी के रास्ते बंद हो गए थे, सारे फंस गए थे और हम लोग भी फंस गए थे। हमने निकलना था रात को लेकिन हम लोग फंस गए थे तो हम अगली सुबह निकले। हमारा वरना लास्ट डे कल था तो आज है हमारा लास्ट डे मरी में। सो या हमारे फैमिली मेम्बर्स बहुत परेशान थे हमारे लिए। हमें बहुत फ़ोन आ रहे हैं ऊपर से सिम्स भी नहीं चल रही थी बट सब कुछ सही है, सब कुछ अच्छा जा रहा है। बस प्रे करें हम लोग सही सलामत पहुंच जाएं। गाइस लाइटनिंग चेक करें कितनी अच्छी है इधर, बहुत अच्छी है। आज हम लोग रेडी नहीं हुए या पीछे में सारे फैमिली मेम्बर्स आहिस्ता आहिस्ता आ रहे हैं। बर्फ़ बहुत ज़्यादा हो गई है लेकिन काम चल रहा है। देखें बहुत अच्छा साफ है ये, देखें काम हटा रहे हैं ये लोग। कल स्नो स्टॉर्म आ गया था। हेलो सेलिना। हेलो सेलिना। आओ आओ। Yeah, I broke your heart like someone did to mine. And now you won't love me for a second time. We'll go through the wastelands, through the highways, And on we'll go. शामें मलंग सी, रातें सुरंग सी, बागी उड़ान पे ही न जाने क्यों इलाही मेरा जी आए आए, इलाही मेरा जी आए आए।